Assalamu alaikum. Morning to all of you from Lahore, Pakistan. My name is Khurram Shahzad and I'm a mechanical engineer and MBA marketing. I have almost 20 years of experience. So I work as country manager Pakistan at RKB Europe, a Swiss bearing manufacturing company based in Switzerland. I teach some engineering and management topics as faculty member at IDEA trainings. So that's a brief of my introduction, and now it's time to start the session. So aaj ka session ka topic hai jisme hum baat karenge monkey management, ya dusre lafzon mein hum kehte hain manage your monkeys better. So format of the session is like please take a note that I will speak to you about the topic for the first 30 minutes, and then in the last 10 minutes, we will take your question in the chat window. You can write down your questions and I'll read it and respond to it accordingly. So let's start with the session, because we have only 30 minutes left to complete the presentation. So the topic of today's discussion is manage your monkeys better. So manage your monkeys better is a structured approach to preventing problems from getting delegated upward. Briefly, we can say that monkeys are actually unsolved problems which employees bring to their managers. If managers take ownership of every single problem by themselves, then it can cause them reduced effectiveness, because monkeys are supposed to be rightfully stay with the employees. So isko aaj ki jo hamari डिस्कशन है उसमें लैंग्वेज बाईलिंगुअल और इंग्लिश और उर्दू दोनों में कोशिश करूंगा आपके साथ बात करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग अंडरस्टैंड कर सकें, बिकॉज जो लोग पाकिस्तान से बाहर से हमें ज्वाइन करेंगे उनके लिए भी इजी होगा अंडरस्टैंड करना, और पाकिस्तान से जो लोग हमारे साथ ज्वाइन किया उनके लिए भी आसान होगा. सो व्हाट हम मेनली डिस्कस करेंगे आज, व्हाट इज अ मंकी फॉर अ मैनेजर, अंडरस्टैंड करेंगे कॉन्सेप्ट को, इस प्रॉब्लम को, हाउ डू वी गेट मंकीज, understanding the process, root cause of the problem. How do we manage other people's monkeys? Managing other people's monkeys. The strategy kya hai uske liye? So ispe baat karenge, prioritizing your task and work. How to be 100% effective manager, leader. So hamare paas abhi jo join kiya hai hame, usme Usman saab, Amar saab, Floor Crystal aur हमारे मोहतरम जहूर साहब और उनकी टीम ने. सो वेलकम टू द प्रोग्राम, और अब हम ऑफिशियली चलते हैं अपनी पहली स्लाइड की तरफ. सो जी, सबसे पहले हमें ये देखना है कि हम मैनेजिंग योर मंकीज बेटर के कॉन्सेप्ट को समझें कैसे. उसको समझने के लिए एक सिंपल एग्जांपल आपके सामने रखी, सिंपल एग्जांपल. Imagine someone walking into your office with a monkey on his back. The guy says to you, I have a problem. There is a monkey on my back and I would like to put the monkey on your back. So what is going to be your response? Kya kahenge aap usko? Ke haan, theek hai bhai, very good, lovely. I love monkeys. Give it to me. Put it on my back. I would love to carry it on my back, and I will keep the monkey all damn full day, and it does not matter even if it cause me a trouble or even lack of my effectiveness. Ya aap kahenge ki nahi nahi, mujhe nahi chahiye monkey bhai, maine mujhe nahi chahiye, because mujhe mere paas apne bahut sare kaam hai. Yo apna monkey apne paas rakho aur khud iski hifazat karo, khud isko feed karo, khud iska khayal rakho, khud isko solve karo. Kya kahenge aap abhi, kyunki mujhe aapki awaaz nahi aayegi agar aap bolenge bhi, to isliye hum isko 30 minute tak one way कम्युनिकेशन के तौर पे कंटिन्यू करेंगे. आफ्टर 30 मिनट्स फिर आप बोल भी सकेंगे और आप लिख भी सकेंगे. सो इस ऐसी सिचुएशन में डेफिनेटली हमारा रिस्पांस होना चाहिए कि नहीं, हमें ये मंकी नहीं चाहिए. कीप योर मंकी विद योर सेल्फ सो दैट हम अपना काम कर सकें. और मंकी है क्या एक्चुअली? मंकी एक ऐसा अनसॉल्व्ड प्रॉब्लम है जो आपकी टीम मेंबर या आपके इम्प्लॉयज उसको सॉल्व नहीं कर सके, इसलिए नहीं कि उनको सॉल्व करना नहीं आता, इसलिए कि कल्चर नहीं है और वो चाहते हैं कि ये जितने छोटे छोटे प्रॉब्लम है ये अपने मैनेजर को दे दो, वो कर दे हमें सॉल्व.
और जब मैनेजर के पास आते हैं सारे प्रॉब्लम्स, तो मैनेजर क्या करता है, अपना काम छोड़ के अपने इम्प्लॉयज के वो सारे प्रॉब्लम्स सॉल्व करने में लग जाता है। सो जब वो इम्प्लॉयज के प्रॉब्लम सॉल्व करने में लग जाता है, तो जो उसका काम होता है, जो उसके मंकीज उसको उसके बॉस ने दिए होते हैं, वो नहीं कर पाता। सो इस तरह से पूरा सिस्टम जो है ऑर्गेनाइजेशन का वो डिस्टर्ब हो जाता है। सो एक वीडियो में आप देखेंगे अभी कि एक्चुअली मंकी किस तरह से आपकी बैक पे जंप करता है। Employee का मैसेज आया, बॉस आइस मशीन ब्रोक। इट लुक्स लाइक मैसेज नहीं, वो मंकी भेज दिया एम्प्लॉय ने। अब वो दिमाग में टेंशन है, फुल टाइम आप पे सवार है, जस्ट लाइक अ मंकी ऑन योर बैक। आप जो कर रहे हैं उस मंकी का सोच रहे हैं, वो मंकी आपके हर काम में शामिल हो गया। सो आपकी प्रोडक्टिविटी, इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी डिस्टर्ब हो जाएगी। सो दिस इज हाउ The monkey will catch you. Yes, office जाने तक monkey आपके साथ साथ। So आपने क्या करना है, ये monkey जरूरी नहीं कि कोई शख्स face to face आके आपको monkey देगा। ये SMS में भी आ सकता है, WhatsApp पे आ सकता है, email पे आ सकता है, telephone call पे आ सकता है, किसी तरह भी आ सकता है, और even अखबार में भी आ सकता है, in terms of some sort of event. कोई ऐसा इवेंट हो जाता है जिसकी वजह से। और मंकी जाते कहाँ से, आपके बॉस, आपके कोलीग्स, आपकी फैमिली, कोवर्कर्स, जो लोग भी आपकी लाइफ में या काम में आपके साथ शामिल होते हैं, उन सब की तरफ से मंकीज आपके पास आ सकते हैं। मंकीज आर एक्चुअली इश्यूज एंड एक्शंस दैट पीपल ब्रिंग टू यू टू सॉल्व। इट इज नॉट अवॉइडिंग वर्क, रादर मैनेजिंग योर टाइम। सो दे कम फ्रॉम योर बॉसेस, कोवर्कर्स एंड कोलीग्स। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज, रिमेंबर, when you will get some monkey on your back, it will definitely create stress in your life, stress in your work, stress in your daily life routine. So monkeys ko lene se pehle aur rokne se pehle hame kuch cheezon ka khyal rakhna padta hai. This is very important slide. As a manager, you should always remember that managers are supposed to do the leadership thing, not petty tasks, everyday routine tasks. So this is very important tip. So, अगर आप चाहते हैं कि आप एक अच्छे मैनेजर के तौर पे ग्रो करें, इम्प्रूव करें और आगे बढ़ें अपने करियर में, तो आपको चाहिए कि आप डेली बेसिस के काम छोड़ के मैनेजमेंट के काम के अंदर अपने आप को एक्सेल करें, अपनी अंडरस्टैंडिंग बेहतर करें, अपनी स्किल सेट बढ़ाएं, अपने लीडरशिप स्टाइल बेहतर करें, और आप वो चीज़ें करें जो आपके करने की हैं, आपके टीम के करने की नहीं है। अपनी टीम को ट्रेन करें कि वो अपने काम खुद करें, आपको जहाँ उनको आपकी सपोर्ट की जरूरत है उनको सपोर्ट करें, लेकिन उनके काम खुद करने ना बैठ जाएं। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। सो हम देखते हैं जी, हमारे पास मंकी आ गया, किसी कोलीग ने, एम्प्लॉय ने आपको आके मंकी देने की कोशिश की, यानी अपना टास्क अपवर्ड डेलीगेट करने की कोशिश की। सो आपने किन रूल्स को फॉलो करना है ताकि आप मंकीज को अच्छे तरीके से मैनेज कर सके। सो रूल नंबर वन, मंकीज शुड बी फेड और शॉट। या तो आप उससे मंकी लेंगे या आप नहीं लेंगे, दो ही चीजें, तीसरी चीज नहीं है, ठीक है। तो अगर आप मंकी नहीं लेते तो इसका मतलब है कि आपने उसको शूट कर दिया। अगर आप मंकी ले लेते हैं तो इसका मतलब है कि अब आपको डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे इस मंकी को फीड करना है। फीड कैसे करना है, टाइम देना है, अटेंड करना है, अटेंशन देनी है। सो उसने आपके दिन के एक जो डेडिकेटेड टाइम आपके पास है उसमें से कुछ वक्त लेना शुरू कर देगा। लेट सपोज प्रॉब्लम है, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप बैठेंगे, सोचेंगे, उस पर कुछ एक्टिविटी करेंगे और लोगों से मशवरा करेंगे और कोशिश करेंगे कि वो काम आप कर सकें अच्छे तरीके से। तो इसलिए ये नंबर वन रूल ये है कि आइदर यू विल फीड इट और यू विल शूट इट। नंबर टू, एवरी मंकी शुड हैव असाइन नेक्स्ट फीडिंग टाइम एंड डिग्री ऑफ इनिशिएटिव। वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि जब भी कोई शख्स आपके पास आएगा, अपना मंकी दे के चला गया, सो अब आपने ले लिया जिस वजह से भी, सो अब आपने देखना है कि उसका नेक्स्ट फीडिंग टाइम और डिग्री ऑफ इनिशिएटिव क्या होगी। कितना टाइम देना है, कब कब टाइम देना है, कितनी तवज्जो देनी है, क्या आप सारा दिन लेके बैठ जाएंगे जब तक कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, आप कोई और काम नहीं करेंगे, या आप उसको एक हफ्ते की टाइमलाइन देंगे कि एक हफ्ते में बिट्स एंड पीसेस में आप उसके ऊपर काम करके उसको क्लोज करेंगे। रूल नंबर थ्री, monkey population should be kept below the maximum number that we have time to feed.
ऐसा ना हो कि आप अगर अभी थोड़ी देर के लिए इमेजिन करें कि आप एनालिसिस करें अपना और देखें कि कितने मंकीज आपकी बैक पे हैं, आपकी वाइफ की तरफ से दिए हुए मंकीज, आपके हस्बैंड की तरफ से दिए हुए मंकीज, आपके बॉस की तरफ से दिए हुए टास्क, बच्चों के टास्क, दही ले आओ, दूध ले आओ, किताबें ले आओ, फीस जमा करा दो, बिल जमा करा दो, बहुत सारे ऐसे काम जो एज ए लीडर आप नहीं करते और आप उनका उनको असाइन कर सकते हैं, बड़े अच्छे तरीके से डेलीगेट कर सकते हैं किसी और को, अपने ड्राइवर को, अपने ऑफिस बॉय को, अपने बहुत सारे ऐसे लोग जो आपके आसपास मौजूद हैं उनसे ये काम ले सकते हो, लेकिन आप खुद कर रहे हो ये सारे काम। सो इसलिए आपके बैक पे कितने मंकीज हैं ये आपको देखना पड़ेगा। इसीलिए हम जल्दी परेशान हो जाते हैं, स्ट्रेस्ड हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, बूढ़े हो जाते हैं कि हम अपनी हैसियत से ज्यादा मंकीज ले लेते हैं। सो हमें वी हैव टू बी वेरी केयरफुल अपने मंकीज की पॉपुलेशन को बिलो मैक्सिमम नंबर रखने के लिए, वी शुड ऑलवेज ट्राई फॉर दैट। रूल नंबर 4, मंकीज शुड बी फेड बाय अपॉइंटमेंट ओनली। याद रखें, कभी भी आप अपने मंकीज को, जो एम्प्लॉयज को ये नहीं आपको इजाजत देनी चाहिए कि जब जिसका जो दिल चाहे लेके आपके ऑफिस आ जाए। आप देखें जीएम किसी भी प्लांट पे अगर कोई है या डायरेक्टर है तो उन्होंने ऑफिस के बाहर एक अपने असिस्टेंट को बिठाया होगा जो देखता है किसको किस वक्त उनसे मिलना है, उनसे पूछ के किसकी कितनी इंपॉर्टेंस है। अगर एज ए मैनेजर भी आप ये रूल अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका टाइम बचेगा, उस टाइम में आप प्रोडक्टिव काम कर सकते हैं, आपकी प्रोग्रेस बेहतर होगी और वो एम्प्लॉयज को भी ये मैसेज आना चाहिए कि प्रॉब्लम्स उन्होंने खुद सॉल्व करने हैं, आपने जस्ट उनको गाइड करना है। रूल नंबर 5, मंकीज फीडिंग अपॉइंटमेंट मे बी रीस्केड्यूल्ड बट नेवर इनडेफिनेटली पोस्टपोन। ये नहीं होना चाहिए कि यार चल देख लेंगे इसको, कभी किसी और टाइम देखते हैं। क्यों? उसको एग्जैक्टली बताएं किस दिन कितने बजे हम दोबारा इस टॉपिक पे बैठ के बात करेंगे। अगर आप ये नहीं बताएंगे वो प्रॉब्लम कैन ग्रो बिगर बिगर एंड बिगर एंड देन कैन मेक योर लाइफ डिफिकल्ट। सो इसलिए आप उसको अपॉइंटमेंट के साथ स्केड्यूल करें और इनडेफिनेटली पोस्टपोन ना करें। रूल नंबर 6, मंकीज शुड बी फेड फेस टू फेस और बाय टेलीफोन बट नॉट इन राइटिंग। समटाइम अगर आप ईमेल में मंकीज आपको एम्प्लॉयज भेजे जा रहे हैं और उस पर डिस्कशन हो रही है और बहुत सारे लोग कॉपी में हैं, सो एक अजीब सा सिचुएशन बन जाती है और वो प्रोलॉन्ग होता जाता है इनिशिएटिव। इसी वजह से जब भी कोई मंकी आपके पास लेके जाए तो उसको आप बोलें कल आओ इतने बजे मेरे सामने बैठो, मुझसे बात करो या मुझे कॉल करो और फिर हम बात करते हैं। लेट सपोज हम इमेजिन करते हैं जहूर साहब अपने ऑफिस से निकले बाहर और एक एम्प्लॉय ने आके उनसे पूछा, जहूर साहब बात सुने ये एक बड़ा मसला हो गया, ये फैब्रिकेशन का मसला है, इसको हल करना है हमने, सो आपका मुझे टाइम चाहिए। तो जहूर साहब ने कहा अभी तो मैं एक मीटिंग में जा रहा हूँ, सो मैं आपको शाम को फोन करूंगा। जैसे ही जहूर साहब ने ये बात की, मंकी ने जंप करके उस शख्स से एम्प्लॉय से जहूर साहब की बैक पे आ गया। सो अगर आप चाहते हैं कि आप उसका मंकी ना ले तो इसको कैसे हैंडल करेंगे? आप उसको कहेंगे बहुत शुक्रिया आप ये प्रॉब्लम मेरे पास लेके आए, मैं इसको हल करने के लिए आपकी हेल्प करना चाहता हूं। तो उसके लिए बेहतर है कि शाम में आप मुझे कॉल करें 5:18 में। सो अब मंकी उसके पास है बिकॉज कॉल करने की जिम्मेदारी उसकी है, आपकी नहीं है। सो दिस इज हाउ यू कैन हैंडल, जस्ट अ लिटिल बिट ट्रिकी, लेकिन इसको अगर आप हैंडल करें तो बिकॉज ऑफ योर बेटर कम्युनिकेशन स्किल्स आप अपने मंकीज को अपनी कमर पे आने से रोक सकते हैं और वो शख्स जो आपके पास लेके आए उसके पास रहे और वो आपको फीडबैक दे और वही उस पर काम करे, वही आपको कॉल करे, वही आपसे फिजिकली मिलने के लिए आए, वही आपसे अपॉइंटमेंट के लिए बात करे। सो दीज आर द रूल्स जिसके थ्रू आप मैनेजमेंट कर सकते हैं। सिस्टम ऑफ ट्रांसफरेंस क्या है? सबसे पहले जब भी कोई शख्स लेके आएगा मंकी आपके पास या अपना टास्क या अनसॉल्व प्रॉब्लम, तो आपने कोशिश करनी है कि उसको रिकग्नाइज करें, उस शख्स को हेल्प करें रिकग्नाइज करने की कि ये प्रॉब्लम किसका है। लेट सपोज एक आप बैठे हुए और एक साहब आपके पास सामने बैठते हैं, उन्होंने कहा जहूर साहब और नदीम डैनियल साहब आमने सामने बैठते हैं, नदीम साहब ने कहा जहूर साहब मेरा प्रिंटर नहीं चल रहा। सो ये प्रिंटर चलाना जहूर साहब किसका काम है? ये ना तो नदीम डैनियल साहब का काम है ना जहूर साहब का काम है, ये काम है आईटी वाले डिपार्टमेंट का। सो आप क्या करेंगे? आप ये कर सकते हैं कि फोन उठा के आईटी में कॉल करें, उनको बोलें कि आप का एक प्रिंटर हमारे ऑफिस में नहीं चल रहा, प्लीज आप किसी को भेज के उसको सही कर दें। सिंपल, बजाय इसके कि जोर साहब उठ के खुद जाके प्रिंटर सही करने लग जाएं और अपना काम छोड़ दें। दिस इज हाउ यू कैन रिकग्नाइज द प्रॉब्लम इन मंकी
और फिर उसके ओनर को फाइंड करना है। जैसे मैंने कहा जोर साहब ने कॉल करके आईटी में बताया कि आपका प्रिंटर नहीं चल रहा, सो दिस इज योर मंकी एंड यू हैव टू हैंडल इट। डिफाइन इम्पैक्ट, अगर आप लेट सपोज कोई एक्शन नहीं लेते तो क्या नुकसान होगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखें फैक्ट्री में काम करते हुए अगर मशीन पे प्रॉब्लम आपने आइडेंटिफाई कर लिया जो उसके ओनर ने नहीं किया, और उसको उसको आइडेंटिफाई करके ओनर तक पहुंचाने में टाइम लगेगा और नुकसान ज्यादा हो जाएगा, तो आपकी जिम्मेदारी है आप उसकी मदद करें और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए खुद से अपनी सर्विस ऑफर करें। बिकॉज आप रोड पे जा रहे हैं, आपने देखा एक्सीडेंट हुआ है, कोई शख्स गिर गया है, वहां कोई और नहीं है, दिस मंकी इज योर मंकी नाउ, यू हैव टू गो एंड हेल्प दैट पर्सन। चाहे आप 911 पे कॉल करें या आप 111122 पे कॉल करें या आप अपनी गाड़ी में उसको हॉस्पिटल लेके जाएं, बिकॉज इम्पैक्ट बहुत बड़ा, उसकी जान खतरे में। सो अगर कोई प्रिंटर का इशू है तो जान खतरे में नहीं है किसी की, सो इसलिए उसके इम्पैक्ट को देखते हुए आप उसके बड़े आराम से उसकी स्ट्रेटजी बना सकते हो। ओनरशिप एग्रीमेंट, फिर आपने आईटी वालों को जब कॉल की तो आपने पूछा, जैसे आपने 1122 को कॉल की और आपने मेक श्योर किया कि वो मान रहे हैं कि ये उनका प्रॉब्लम है और वो आ रहे हैं इतने टाइम में, ओनरशिप एग्रीमेंट लेके आपने कॉल बंद की, आप चले गए, या आपने उनके आने तक वेट किया उस जख्मी शख्स के पास, या आपने आईटी वालों को उनका मंकी की ओनरशिप का एग्रीमेंट लेने के बाद वेट किया कि वो शख्स भेजते हैं या नहीं। सो इस तरह से आप मेक श्योर करें कि ओनरशिप एग्रीमेंट ले लें जो भी ओनर है उस मंकी का। एक्शन प्लान, अगर उसको सॉल्व करने में प्रॉब्लम आ रहा है जो ओनर है उसको, तो आप उसको हेल्प जरूर कर सकते हैं, उसको एक्शन प्लान दे सकते हैं। देखो इसका ड्राइवर जो है ना वो मिसिंग है प्रिंटर का, तो वो इस वेबसाइट से मिलेगा, वहां से डाउनलोड कर लो। आपने डाउनलोड करके नहीं देना, उसको बता देना है, वो खुद करे। दिस इज हाउ यू कैन मेक एन एक्शन प्लान टू हेल्प द ओनर ऑफ द मंकी, ताकि वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। वैल्यूज, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, मे बी दिस इज द लास्ट स्लाइड ऑफ द सेशन, आखिरी हमारे पास 12 मिनट है और उसमें हम इसको डिस्कस करते हैं तफसील के साथ। ये सब करने की जरूरत क्यों है? मंकीज को मैनेज करना, टास्क को देखना, अनसॉल्व प्रॉब्लम को अपने एम्प्लॉयज से सॉल्व कराना, और इसी तरह से अगर हम देखें तो जो हमारे जितने भी मंकीज हैं उनको हैंडल करना, मैनेज करना, उसको फीड करना, ये सब चीजों की जरूरत क्यों? उसकी जरूरत इसलिए है कि ये स्ट्रेटजी आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी आपके टाइम को सेव करने में, और टाइम सेव करने के साथ प्रायोरिटाइज करने में, और प्रायोरिटाइज करने के साथ एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस, प्रोडक्टिविटी बढ़ाने में। देखें आपके पास तीन तरह की इनपुट आती है। इनपुट कहाँ से आती है? नंबर वन बॉस, बॉस कहता है ये काम कर लो। दूसरी सिस्टम इम्पोज्ड, सिस्टम में आपकी जॉब डिस्क्रिप्शन में लिखा होता है ये काम करने हैं आपने, आप नहीं करेंगे तो आप सर्वाइव नहीं कर सकते, ठीक है। कुछ एनुअल काम होते हैं जैसे बजटिंग करना, फोरकास्टिंग करना वगैरह वगैरह, वो सब सिस्टम जनरेटेड इनपुट है, सिस्टम जनरेटेड या सिस्टम इम्पोज्ड इनपुट है। सेल्फ इम्पोज, आप खुद कहते हैं नहीं मुझे ये नया प्रोजेक्ट चाहिए, सर ये मुझे दे दे मैं ये काम करूंगा, बिकॉज आप ग्रो करना चाहते हैं, आप आगे बढ़ना चाहते हैं अपने करियर में, जिसकी वजह से आप चाहते हैं कि मैं एक्स्ट्रा काम करूं, ज्यादा काम करूं, बेहतर काम करूं, तो आप खुद को इनपुट देते हैं और आप अपने बॉसेस को रिक्वेस्ट करते हैं कि ये काम मुझे दे दे मैं ये करूंगा, अच्छा करूंगा, मेरे पास स्किल है, मैंने किया हुआ है पास में, मेरा एक्सपीरियंस है। सो ये इनपुट हो गई तीन तरह की। आउटपुट क्या है? स्टेबलाइजिंग टाइम, जिसमें आप एडमिन फंक्शंस, आज के प्रॉब्लम्स, लेट सपोज आप मैनेजर हैं तो आपको इंटरव्यूज भी करने हैं, हायरिंग भी करनी, ओरिएंटेशन में भी आप समटाइम हेल्प कर रहे होते हैं। सो स्टेबलाइजिंग टाइम होता है जिसको आप को जरूर इसमें टाइम देने ही देना। करेक्टिव टाइम कौन सा है? Solutions to this year's problems. इस साल के issues को handle करने का जो आप time लगाते हो वो corrective time है, यानी trouble shooting. अभी problem आ गया उसको हल करो, अगले हफ्ते का problem आने वाला है उसको solve करो. So progressive time कौन सा होता है? अगले साल के problems को solve करने के ऊपर वक्त लगाना। ये क्या है? नया project आ गया है, या आप अपनी company के अंदर चाहते हैं कि एक साल के बाद आपकी आपकी company की production capacity बढ़ जाए, या आपकी सेल्स डिपार्टमेंट की सेल्स कैपेसिटी बढ़ जाए। सो उसके लिए जो आज स्टेप लेंगे उसका रिजल्ट एक साल दो साल बाद आएगा, तो प्रोग्रेसिव टाइम है। ये कंपनी को दो स्टेप आगे लेके जा रहे होते हैं, ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशनल ग्रोथ में हेल्प कर रहे होते हैं। इसी तरह लेवरेज क्या है? एम्प्लॉय टाइम, मैनेज मंकीज बाय योरसेल्फ। जूनियर लोग हैं, उन्होंने अपने मंकीज को खुद ही हैंडल करना होता है।
सुपरवाइजरी टाइम, मैनेज मंकीज बाय डेलीगेशन। आप एक असिस्टेंट मैनेजर है, डिप्टी मैनेजर है, उसने क्या करना है, अपने मंकीज को डेलीगेट करना है नीचे टीम में, ताकि वो उसको करें और उसके पास थोड़ा सा टाइम बचे जिसमें सुपरवाइजरी टाइम वो अपना यूटिलाइज कर सके। एग्जीक्यूटिव टाइम, एज ए मैनेजर आप असाइन करते हैं अपनी टीम को डिफरेंट काम, जो बेसिकली डिपार्टमेंटल काम होते हैं, जो आपने और आपकी टीम ने मिलकर उस डिपार्टमेंट को चलाने के लिए करने होते हैं। सो वो एग्जीक्यूटिव टाइम है जिसके अंदर असाइन करके, नॉट डेलीगेशन, असाइन करके आप अपने प्रोडक्टिविटी को बेहतर करते हैं। तो आप देखें, अगर इनपुट आउटपुट लेवरेज तीनों के वन नंबर पे लिखे हुए टाइम को देखें, तो सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट टाइम है। बॉस आपको जो काम कह रहा है उससे बेसिक स्किल सेट तो आपका इंप्रूव हो रहा है, लेकिन बड़े पैमाने पे ग्रोथ आपकी नहीं होगी। सिस्टम आपको जो काम कह रहा है वो करने ही करने हैं, करेक्टिव टाइम आपने लगाना है, सुपरवाइजरी टाइम आपको चाहिए, लेकिन हाईएस्ट वैल्यू वाला टाइम कौन सा है? सेल्फ इम्पोज, प्रोग्रेसिव टाइम और एग्जीक्यूटिव टाइम। अगर आप खुद को ये टारगेट दें कि मुझे अपने आप को इम्प्रूव करना है, मुझे ये तीन प्रोजेक्ट्स लेने हैं, मुझे ये स्किल सेट सीखने हैं, मुझे घर जाके भी कुछ काम करना है, मैंने अपने डिवेलपमेंट पे, आपकी अल्टीमेट डेवलपमेंट होगी जिसकी वजह से आपकी मल्टी डायमेंशनल ग्रोथ हो सकती है। सो सेल्फ इम्पोज टाइम और इनपुट्स, इस इज अ प्रोग्रेसिव टाइम और एग्जीक्यूटिव टाइम, कि आप अपने मंकीज दूसरों को डेलीगेट करके और असाइन करके आप अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाएं और अपनी टीम की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाएं, ट्रेनिंग दें उनको प्रॉब्लम्स को कैसे हैंडल करना है। सो ये तीन चीजें नंबर थ्री पे जो लिखी हैं तीनों जगह पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको जितना ज्यादा टाइम देंगे और वन नंबर पे लिखी हुई चीजों को जितना मिनिमम पे रखेंगे, उतना आप प्रोग्रेस ज्यादा करेंगे और आपका टाइम मैनेजमेंट बेहतर हो जाएगा। सो ये है एक्चुअली इसका जो क्रक्स, टेक होम नोट्स आप इसको कह सकते हैं। अगर इस स्लाइड को आप समझ लें और इसको अप्लाई करें अपनी लाइफ में, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि वन नंबर पे लिखी हुई चीजें लीस्ट वैल्यूएबल टाइम, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, बट ट्राई टू कीप इट डाउन टू मिनिमम। नंबर थ्री पे लिखी हुई चीजें ट्राई टू ग्रो द परसेंटेज यू आर स्पेंडिंग ऑन द मोस्ट वैल्यूएबल टाइम। बैलेंस इज द की। अंडरस्टैंड करें इस बात को कि आप हर वक्त वन नंबर वाली चीजें नहीं कर सकते, हर वक्त थ्री नंबर वाली चीजें नहीं कर सकते। सो जितना बैलेंस क्रिएट कर सकें आप, उतना आपके करियर के लिए इम्पॉर्टेंट है। ये स्लाइड, हम 5 मिनट हमारे पास और हैं, जिसमें हम देखते हैं, याद रखें क्यों मंकीज को मैनेज करना आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। नंबर वन, एवरी प्रॉब्लम इज नॉट योर प्रॉब्लम। यू वर्क इन एन ऑर्गेनाइजेशन जहाँ बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, लोग हैं, हर शख्स की अपनी अपनी असाइंड जिम्मेदारियां हैं। सब लोग अपनी असाइंड जिम्मेदारियां जेडी के मुताबिक परफॉर्म करने लग जाएंगे तो कंपनी ग्रो करेगी, ज्यादा ग्रो करेगी। सो इसलिए अपने काम छोड़ के दूसरों के काम करने लग जाएंगे, आपकी प्रोग्रेस, आपका डिपार्टमेंट की प्रोग्रेस, ओवरऑल कंपनी को नुकसान होगा। सो वर्क ऑन योर मंकीज फर्स्ट। नॉट एवरी प्रॉब्लम यू सी नीड्स टू बी फिक्स्ड इमीडिएटली। हर मसले को हल करना जरूरी नहीं होता, उसके लिए कंपनीज में सिस्टम होते हैं। आस्क योर सेल्फ, एम आई रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। सो हीरो बनने की हमें कोशिश करते हैं हम हमेशा, मैं सारे काम करता हूं, मैं हर एक के साथ सही हूं, मैं किसी को ना नहीं बोलता। क्यों ना नहीं बोलते आप जादूगर नहीं है, आपके पास कोई मैजिक नहीं है कि आप ये प्रूव कर सकें कि आपकी कैपेसिटी दुनिया में बाकी सारे लोगों से ज्यादा है। नहीं, इसमें कहीं ना कोई काम सेक्रीफाइस हो। इसको हम कहते हैं अपॉर्चुनिटी लॉस्ट। आप एक काम कर रहे हैं, दूसरा नहीं कर पा रहे, सो वो अपॉर्चुनिटी लॉस है। इट मे नॉट बी अप्रिशिएटेड। आपका मैनेजर या आपका जीएम कहेगा, यार अजीब बात है, मैंने इसको ये काम दिया था और ये क्या कर रहा है। और जिस एम्प्लॉय का मंकी आपने ले लिया है, वो कह रहा है शुक्र है जान छूटी, अब ये जाने और इनका काम। सो इस कॉन्सेप्ट को भी समझें। समटाइम इट्स नॉट वर्थ इट। अडॉप्टिंग अदर पीपल मंकीज जनरेट अननेसेसरी स्ट्रेस इन योर लाइफ। बी केयरफुल, स्ट्रेस की वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। बी केयरफुल और कोशिश करें कि आप मंकी मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट को या मैनेज योर मंकीज बेटर के कॉन्सेप्ट को अपनी लाइफ में, अपने काम में, अपने करियर में इन्वॉल्व करें, इससे फायदा उठाएं, इससे अपनी प्रोडक्टिविटी बेहतर करें और इसकी बुनियाद पे आप जितना अच्छा ग्रो कर सकें, ज्यादा ग्रो कर सकें, जल्दी ग्रो कर सकें, आपकी प्रमोशन हो सकें, आप ज्यादा स्किल सीख सकें, आप एक अच्छे इफेक्टिव मैनेजर के तौर पे, इफ यू आर बीइंग परसीव्ड इन योर कंपनी एज इफेक्टिव मैनेजर, दैट इज द की।